हेलो गाइज, मैं हूं साजिद खान। मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। देख सकते हो यहाँ पर मैं लेके आऊँ यहाँ पर दो निक बैंड्स, इनको रिपेयर करने वाला हूँ। दोनों में से एक को जो है बनाने वाला हूँ। एक जो है अच्छा है, एक जो ख़राब है। जो हमारा एयर बैंड ऑन होगा उसको जो है अपन रिपेयर करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर इसको मैं ऑन कर रहा हूँ। अगर ये ऑन हो जाता है इसको रिपेयर करेंगे, अगर वो वाला ऑन हो जाएगा तो उसको रिपेयर करेंगे। जो दोनों में से जिसकी बैटरी अच्छी होगी उसको। तो ये तो ऑन हो गया है, देखते हैं इसको भी चेक करते हैं। अगर वो ऑन होता है तो उसको फिर सोचना पड़ेगा हमें दोनों में से किसको रिपेयर करना है। तो भाई ये अपना ब्लैक वाला जो है ये ऑन नहीं हो रहा है, जो अपना ब्लू वाला है वो ऑन हो रहा है। तो चलो फटाफट से इसको ओपन कर लेता हूँ। अगर वो ऑन हो रहा है तो उसका जो है बर्ड्स नहीं है, इसके अंदर बर्ड्स लगे हुए हैं। इसके बर्ड्स निकाल के हम उसके अंदर इंस्टॉल कर लेंगे। तो फटाफट से दोनों को भी अपने को ओपन करना है। फटाफट से मैं इन दोनों को भी ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद हम इसको जो है उसके अंदर इसके बर्ड्स को सोल्डरिंग करेंगे। तो इसके अंदर जो है अच्छी बड़ी बैटरी है, बट ये बैटरी जो है फूल चुकी है, इसलिए ये हमारा एयरफोन जो है ऑन नहीं हो रहा है। हमारी बैटरी जो है वो चार्ज भी नहीं हो रही है। तो चलो अब उसको ओपन कर लिए। अब इसको भी ओपन कर लेते हैं क्योंकि उसके बर्ड्स अब इसके अंदर हमें लगाना है। तो इसकी बैटरी जो है बहुत छोटी है, बट अभी तक चल रही है, इसका मतलब अच्छी है, कंपनी बैटरी है। अब इसके इस वाले साइड को भी ओपन कर लेंगे और फिर इसको जो है अपन ऑफ़ कर लेंगे। ऑफ़ करके इसके वायर जो है इसको डिसॉल्व कर लेंगे। यहाँ पर मैं इसको ऑफ़ कर रहा हूँ, देख सकते हो। तो ये हमारा ब्लूटूथ जो है ऑफ़ हो गया है। अब हमें यहाँ पर इसके वायर्स को निकाल लेना है, इस बर्ड को इसमें से अलग कर लेना है। तो सोल्डरिंग आयरन की मदद से इसको मैं अलग कर रहा हूँ यहाँ पर। अगर आपके पास भी गाइस ऐसे बर्ड्स से खाली पड़े हुए हैं तो आप उसको घर बैठे ऐसे रिपेयर कर सकते हो। आपको ज़्यादा कुछ सामान नहीं लगेगा। अगर आपके पास जैक वाले एयरफोन से, जो आपके पास पिन वाले एयरफोन से उनके जो बड्स है उनको आप निक बैंड्स में इंस्टॉल करके फिर से उनको रीयूज़ कर सकते हो बिना उनको फेंके। तो मैं यहाँ पर इसको जो है अब बना रहा हूँ। तो देख सकते हो ऐसे ही आप भी अपने घर पे इसको बना सकते हो। तो फटाफट से अपने को अब इस ब्लैक वाले के जो अंदर अपने निक बैंड्स के अंदर जो बड्स लगे उनको निकाल लेना है। तो मैं यहाँ पर कैंची की मदद से इनको कट कर रहा हूँ। यहाँ पर जो इसके वायर्स ब्रेक हो गए उनको भी कट कर ले रहा हूँ। तो और इनको इसमें से निकाल भी ले रहा हूँ क्योंकि इन वाले बड्स को अपने को अपने ब्लू वाले निक बैंड के अंदर लगाना है। तो हमारे बड्स निकल गए। अब इसको उधर साइड में कर देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। अब ये हमारा जो बैंड है इसके अंदर हम लगाएंगे। सबसे पहले इसको मैं क्लीन कर ले रहा हूँ। बहुत ही गंदे हो गए थे, बहुत दिन से पड़े हुए हैं, और इनको जो है अच्छे से क्लीन कर लेता हूँ फटाफट से। तो ये हमारे निक बैंड जो है अच्छे से क्लीन हो गए। देख सकते हो अब इसकी कंडीशन पहले कैसी थी, अब कैसे चमक रहे हैं। सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। यहाँ पर देख सकते हो अच्छे से क्लीन कर लिया है इनको, इसके छोटे छोटे पार्ट्स को अच्छे से क्लीन कर लिया है। और उसको वापस से अब लगा देंगे, जहाँ से इसको निकाला था इसके बटन्स को वहाँ पे लगा देंगे। और फिर हम इसके अंदर हमारे उन बर्ड्स को सोल्डरिंग करेंगे। तो हमारे बर्ड्स जो है उनको भी अभी क्लीन करना बाकी है। तो उनका हाल देखो, अभी बहुत ज़्यादा गंदे ये भी हो चुके हैं। वायर्स का कलर कैसा है, जब इसको क्लीन कर लूँगा तब इसका वायर का कलर कैसा हो जाएगा। तो देख सकते हो अच्छे से इसको क्लीन कर लिया है। अब आ गई हमारी बारी इसको सोल्डरिंग करने की। अब इसको सोल्डरिंग करेंगे हम हमारे निक बैंड में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बोर्ड पर लगा रहा हूँ, जो इसके बोर्ड साइड में एक बर्ड आएगा अपना, उसको लगा रहा हूँ यहाँ पे। तो फटाफट से इसकी सोल्डरिंग कर लेता हूँ। बहुत ही आसान है अपने निक बैंड्स को रिपेयर करना। घर बैठे आप इसको रिपेयर कर सकते हो, बार बार रीयूज़ कर सकते हो। तो अब इस वाले साइड में यहाँ पर टेप लगी हुई है, इस टेप को हटाना है और टेप को हटा के इसके अंदर आपको इसको सोल्डरिंग कर लेना होगा। तो यहाँ पर दो वायर्स अलग निकले होंगे, दो वायर्स हमारे बैटरी को जा रहे हैं और दो वायर जो है हमारे बर्ड्स के लिए बाहर निकले हुए। तो उसके साथ अपने को अपने बर्ड्स के वायर जो है सोल्डरिंग करना है। तो मैं इसको अभी वहाँ पर सोल्डरिंग कर रहा हूँ। एक साइड का बर्ड हमारा ऑलरेडी सोल्डरिंग हो गया है। अब ये दूसरे साइड वाला बैटरी साइड वाला बर्ड जो है इसको सोल्डरिंग कर रहे हैं। तो ये भी हमारा अच्छे से सोल्डरिंग हो गया है। अब इसके ऊपर जैसे टेप लगी हुई थी, ताकि कोई भी शॉर्ट सर्किट ना हो, उसके लिए इसके ऊपर टेप लगा देंगे, नहीं तो हमारा निक बैंड जो है ख़राब हो जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पर मैं एक पेपर टेप यूज़ कर रहा हूँ। इसको कट करके इसके ऊपर लगा लूँगा छोटे छोटे पीसेस में। दोनों वायर्स को अच्छे से कवर करना है ताकि ये आपस में टच ना हो हमारे बैटरी के साथ, या फिर आपस में टच ना हो। कि हमारी टेप जो है अच्छे से लग गई है। अब हमारा ब्लूटूथ जो है लगभग रेडी हो गया है और ये ऑन भी हो गया है।
अब इसको मैं जैसा था वैसे लगा दूंगा, फटाफट से इसको चलो लगा देता हूँ। गाइज आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो पे कमेंट कर दीजिए और वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो हमारा टोटल जो भी इसका सेटअप था सारा कर दिया है। यहाँ पे वायर्स के ऊपर पिन लगा दिया है ताकि वायर जो है फोर्स पड़े हमारे बर्ड्स के ऊपर तो बाहर ना इसके लिए। इनके अंदर ऑलरेडी लगे हुए होते हैं तो उन्हीं को मैंने वापस से लगा दिया है। अब चलो इसको फटाफट से फिटिंग कर लेते हैं। जैसे हमारा बोर्ड लगा था वैसे इसको यहाँ पर सेट कर दे रहा हूँ मैं। बहुत ध्यान से इसको लगाना पड़ता है नहीं तो इसकी सोल्डरिंग जो उखड़ जाती है। छोटे छोटे वायर्स होते हैं तो अपना एक साइड का जो है कवर लग गया है। जिधर हमारा बोर्ड था बैटरी साइड वाला उसको भी लगाना है। तो इधर में ज़्यादा वायर्स नहीं है, ये अपना जो है फटाफट से लग जाएगा इस साइड का कवर। तो ये हमारे दोनों कवर्स लग गए और जो हमारा निक बैंड है वो लगभग यूज़ करने के लिए रेडी हो गया है। अब इसको चार्ज करके देख लेंगे चार्ज हो रहा है नहीं। और हमारे इसके ऊपर बर्ड्स के ऊपर जो है रबर्स लगाना है तो मेरे पास सेम कलर के रबर्स भी है, इनको मैं इसके ऊपर लगा लूँगा अभी। इसमें मेरे पास दोनों साइज़ के छोटे बड़े, ये मुझे अपने एयरबड्स के साथ आए थे तो अभी ये यूज़ में आ रहे हैं हमारे निक बैंड के साथ लगाने के लिए। तो सेम कलर के मिल गए, मैचिंग हर चीज़ मैचिंग की मिल रही है इसके साथ। तो ये हमारे पर्स के ऊपर अपने रबर्स भी लग गए। अब अपना एयरफोन जो है टोटल रेडी हो गया है यूज़ करने के लिए, बिल्कुल नया जैसा हो गया है। अभी बहुत दिन से पड़ा हुआ था बट अब ये यूज़ करने के काम का हो गया है। वीडियो को लाइक कर देना गाइस। तो देख सकते हो इसको अब मैं चार्ज करके देख रहा हूँ यहाँ पर। तो देखो गाइस ये हमारा निक बैंड जो है वो चार्ज भी हो रहा है। फुल चार्ज होने के बाद इसको मैं फुल यूज़ करने वाला हूँ।